हमारे शॉप पे आइए भैया लोग अपने पिताजी के साथ। इनको बनवाना था एक स्लिम ट्रिम पीसी। तो हमने भी दिखाया ये बेयर बोन केस। इसमें मदरबोर्ड एसएमपीएस सबसे इंक्लूडेड मिलता है, बस हमें प्रोसेसर रैम और स्टोरेज डिवाइस लगाना पड़ता है। और कस्टमर को ये चीज़ पसंद आ गया क्योंकि ये स्लिम ट्रिम है, एकदम मस्त है, छोटी छोटी कॉम्पैक्ट जगह पर आराम से रख सकते हैं। कुछ इंस्टॉलेशन के लिए दे दिया अपने इंजीनियर को। इंजीनियर ने सब चीज़ डाला सिस्टम में, सीपीयू रैम और स्टोरेज ऑप्शन लगा दिया अच्छे से। फिर सिस्टम ऑन किया, उसमें इंस्टॉल किया फिश कॉपी। उसका सारा इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर जो कि डेली लाइफ में यूज़ होता है, उसका सिस्टम को हैंड ओवर कर दिया कस्टमर को रेडी करने के बाद।